Hello guys. Hey guys, today is day 18 and my last video is about day 17, but I recorded that before in advance in day 12 maybe. वो मेरा बहाना था कल। अभी मैं आना था, इस जगह पे आना था अभी तो घूमने, तो मैंने सोच लिया कि फिर से जा ही रहे हैं तो बना लेते हैं कुछ रास्ते में। बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है, कल से बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है गाइस, और यहाँ की मिट्टी ना बहुत ज़्यादा गीला गीला हो गया, मतलब ऐसा हो रहा है, ये देखो ऐसा ऐसे पैर घुस रहा है अंदर गाइस। अभी मुझे एक हार्ट अटैक आया क्योंकि अभी यहाँ पे एक सांप सोया हुआ था और अंदर चला गया। दे जस्ट कम आउट ऑफ इन द पॉन्ड एंड स्लीप इन दीज एरियाज। यहाँ पे अभी हूँ, कुछ मेरा डाउनलोड चल रहा है, तो आई थॉट कि if I record some more videos it will going to worth it। बहानेबाजी सीखना है तो भाई मेरे से कोई सीख ले। वैसे भी बहानेबाजों की यहाँ पे कोई कमी नहीं है, एग्जाम्पल देख लो यहाँ पे। So I'm implementing some of my creative ideas. Our red marigold is eaten by them now, who is been eating our red marigold, which is now extinct from our home. This soil is very fertile. Wanna see an example? See this. See, you fool, how fertile our soil is. Now this pond is also so fertile. The fishes in there are getting a royal life. Get food in the morning, in the evening, in the noon, and get well sleep to get bigger and eaten by our family member. Why don't they go escape from the pond, digging the hole inside the soil and get in the below, so that the farmers get them and eat instantaneously after begging them. Oh my gosh, this is the best life for them. They knew that just because the farmers, so they are not getting escape from the pond and farming land. So हालांकि व्यूज़ मेरे वीडियो में एक भी नहीं है, और मेरे पिछले वाली वीडियो पे भी 10 से ज़्यादा व्यू नहीं आते। मुझे लगता भी नहीं कि वो आएंगे, अभी आएंगे नहीं, क्योंकि अभी चैनल स्टार्ट भी हुआ है और व्यूज़ इतने जल्दी आने का कोई मतलब वो नहीं है। मुझे लगता नहीं यूट्यूब एल्गोरिथम जल्दी से रिस्पॉन्स दे देगा। मुझे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता, मैं ये अपनी मतलब के लिए कर रहा हूँ, और मुझे अपने स्किल्स डेवलप करना है यार। ये तो साइड बाय साइड चलता रहेगा। Just because the climate is getting bad, just because the smoothness of the soil, my leg is going to be dig into the soil. So यही है मेरी बहाने अगले 2 दिन वीडियो ना बनाने के लिए, और ये मेरे बहाने होते हैं अक्सर कि हाँ, हर दिन का एक डिसिप्लिन होता है वो टूट जाता है, तो एक कंसिस्टेंसी जो होता है वो आपका धीरे धीरे टूट जाता है, जैसा मेरा हुआ था। गाइस, वीडियो में किसी तरह की कोई दिक्कत हो, मेरे वीडियो में कोई किसी चीज़ को इम्प्रूव करना हो, तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता देना। मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सी या।